सब्सक्राइब कीजिए इंडिया टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इंडिया टेक के एक और वीडियो में। जैसा कि दोस्तों पिछले वीडियो में हमने इस लैपटॉप का अनबॉक्सिंग किया था, आज हम इस लैपटॉप में एक SSD डालने वाले हैं। देखिए मेरे पास ये एक M2 SSD है Samsung 860 EVO। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा अगर आप खरीदना चाहें, और ये 250 GB की है। और ये मेरे पास एक रैम है DDR4। हम आज इन दोनों को इस लैपटॉप में डालेंगे और अकॉर्डिंगली चला के देखेंगे कि क्या इसकी स्पीड पे, परफॉर्मेंस पे फ़र्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है। और इस SSD में मैंने पहले से अपनी विंडोज इंस्टॉल की हुई है, तो चलिए हम डालते हैं इसको और देखते हैं कैसे होता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको ये एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए होगा। ये आपको मार्केट में 100-150 रुपये के आसपास मिल जाएगा, आप इसके अकॉर्डिंग इसको खरीद सकते हैं। तो मैंने अब पेज खोलना शुरू करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरे को 2 पेज दिख रहे हैं। सबसे पहले ये 2 पेज खोलता हूँ। इसके बाद देखिए मेरे को कुछ दिख तो नहीं रहा, तो इसके लिए अब मैं ये रबड़ हटाने वाला हूँ। यहाँ पे एक रबड़ है और यहाँ पे दूसरी रबड़ है। हम दोनों रबड़ हटाएंगे और देखेंगे कि क्या है। तो ये रबड़ हटा देते हैं पूरा। तो ये मैंने पहली रबड़ हटा दी है और मेरे को इस रबड़ के हटाने के बाद इसके अंदर 3 पेच और मिले हैं। 1 2 3। चलिए तीनों भी हटाते हैं। तो ये मैंने इस तरफ के तीनों पेज निकाल दिए। अब इसी तरह से मैं इस तरफ की रबड़ हटाऊंगा और इस तरफ से सारे पेज निकालूंगा। तो ये रबड़ थोड़ा टाइट होती है, तो आप इसको थोड़ा सा यहाँ से साइड से इसकी हेल्प से निकाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। पेज तो सारे खुल गए, इसे खोलने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों मैंने इसके सारे पेज खोल लिए हैं। देखिए अब इसे खोलने की जो ट्रिक है, आप लैपटॉप को देखिए इस डायरेक्शन में रखिए, ऐसे पकड़िए आप लैपटॉप को कि जिस तरफ से खुल रहा है उस तरफ से, और यहाँ पे आप दोनों हाथ लगाइए और नखूनों को थोड़ा इसमें रखिए और यहाँ से दबा दीजिए। तो ये कट इसमें लॉक्स हैं, वो अपने आप खुल जाएंगे। और ये आपका पूरा खुल चुका है। तो एक बार मैं आपको इस पे जूम करके दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या है और कैसे कैसे दिख रहा है। आई होप कि आपको ये दिख रहा होगा। देखिए इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे ये रैम है, यहाँ पे दूसरा रैम लगाने की जरूरत है। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक रैम लगाते हैं अपनी, और 4 GB इसमें पहले से लगी हुई है। मैं इसमें 8 GB लगाता हूँ। तो रैम लगाने के लिए तो आपको पता ही कुछ नहीं करना है, आप सीधा ये लगाइए इसमें और दबा दीजिए, तो आपकी रैम जो है फिट हो जाएगी। चलिए अब देखते हैं SSD कहाँ पे लगाना है। तो दोस्तों देखिए SSD लगाने के लिए इसमें यहाँ पे ये वाला स्लॉट है, ये सेंटर में इस तरफ। ये देखिए बैटरी है, ये आपकी हार्ड डिस्क है, ये आपकी मैंने दोनों रैम लगा दी है, ये फैन है, और यहाँ पे देखिए इस जगह पे आप अपना SSD लगा सकते हैं। ऐसे करेंगे, इसको थोड़ा अंदर डालेंगे और ये इसके अंदर चला जाएगा। उसके बाद देखिए ये जो पेच आया है इसको वापस लगाना है, और ये देखिए SSD लगाने के बाद ये जो पेच आपने खोला था, आप इसको दोबारा से कस दीजिए, और ज़्यादा नहीं, जब तक ये अपना घूमना बंद ना हो जाए। तो इस तरीके से देखिए आपकी लग गई है। मैं एक बार आपको इसका ऊपर से व्यू दिखा देता हूँ कि कैसा लगने वाला है सब कुछ लगने के बाद। तो देखिए दोस्तों ये हमारी SSD है यहाँ पे जो लग चुकी है ठीक से। ये फैन, ये रैम पहले से लगी हुई थी, दूसरी रैम मैंने लगाई है, ये आपकी हार्ड डिस्क है, ये बैटरी है। तो आप देख सकते हैं कि सब कुछ परफेक्टली लग चुका है। तो चलिए अब हम इसको दोबारा से बंद करके और चला के देखते हैं कि ये कैसे चलता है। दोस्तों देखिए SSD और रैम डालने के बाद मैंने अपना लैपटॉप चालू कर लिया है। तो चलिए देखते हैं कि इसने रैम को और SSD को रीड किया है कि नहीं किया है। तो उसके लिए आप जाएंगे दिस PC में, आप देखिए दिस PC। तो ये देखिए यहाँ पे आपका ऊपर आ गया है, आप उस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जा सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे दिखा रहा है 12 GB,
जिसमें 11.9 GB जो है वो आपका यूजेबल है। तो ये 12 GB इसने रीड कर लिया है। तो चलिए अब देखते हैं हमें अगर अपनी SSD को देखना है तो हम कैसे देखेंगे। तो यहाँ पे आप ऑन करिए और यहाँ पे लिखिए डिस्क मैनेजमेंट। तो ये देखिए मैंने खोल लिया, तो ये देखिए यहाँ पे 2 डिस्क दिखा रहा है, एक डिस्क 0 है और एक डिस्क 1 है। तो जो डिस्क 0 है वो आप देख सकते हैं कि 931 GB की है, तो इसका मतलब ये इसकी हार्ड डिस्क है जो इसके साथ आई है। और जो डिस्क 1 है वो 232 GB की दिखा रहा है। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि जो मेरी SSD है वो 250 GB की है, तो ये जो सेकंड है वो मेरी SSD है। इसके अंदर मैंने विंडो डाली हुई है, आप देख सकते हैं कि विंडो सी दिखा रहा है, और जो पहले वाली है वो मेरी खाली है। तो आप अकॉर्डिंगली देख सकते हैं। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, हमने इसमें SSD डाला, रैम डाला और दोनों को चेक किया कि वो ठीक से काम कर रही है कि नहीं कर रही है, और हमारे लैपटॉप ने उसको रीड किया या नहीं किया। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप कुछ भी खरीदना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं।